मेरे पास कितनी प्यारी कैंडी है और मेरे पास भी कितनी प्यारी कैंडी है। मेरे पास तो नारियल है, नारियल। अरे भैया आपके पास तो कैंडी भी नहीं है, अब तो आपको कोई लाइक नहीं करेगा। अरे भैया मुझे एक कैंडी बना के दो ना, बदले में ये नारियल रख लो, मेरे पास पैसे नहीं है। अरे कोई बात नहीं बेटा, तेरे पास पैसे नहीं है तो कोई नहीं, मैं बनाऊंगा तेरे लिए कैंडी और तुझे लाइक और सब्सक्राइब भी करूंगा। ये ले बेटा। अबे ओ नमूनो, ये देखो मेरे पास भी कितनी प्यारी कैंडी है। अरे वाह दोस्तों, अब तो हम तीनों को सब लाइक और सब्सक्राइब करेंगे।